आसमां में खिड़कियों से देख तो पहाड़ों को यूं छोटे से लगे है कितने बड़े जो हो सामने। दूर जो है खड़े उन्हें भी ये हमारी जिंदगी यूं तितलियों सी छोटी छोटी सी लगे है कितनी बड़ी नहीं जानते। खाली घर तेरा ये चाबियों की गूंज ऐसे तुझे डरा रही